दोस्तों ये देखें माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत और प्यारे केज बनाए हुए हैं, और जैसे बाहर खूबसूरत छत है वैसे यहाँ पे देखें केजेस कितने प्यारे हैं। ये रीड करता हूँ, इधर भी लाइट ऑन है, इधर भी ऑन है, ये इधर भी छोड़े नहीं है जोड़े, ये सारी माती हैं ऐसे ही है। अच्छा एक छोटी सी ज़्यादा अभी बाद में करेंगे, बाकी इंटरव्यू जो करना है हमने। इस साइड पे आते हैं। अच्छा ये कैसे माइंड में आया है? इस तरह का मैंने नहीं देखा कहीं केज बना हो, ये मिट्टी के बना के आगे ये लगा दिया हो। हमने देखे जाली के बन गए हैं, दूसरी तरह के बन गए हैं, इस तरह के नहीं देखे हमने बड़ी मेहनत की है नुमान भाई, और मेरे जहाँ पे पहले घर पे थे वहाँ पे भी यही इसी तरह का किया हुआ। अच्छा ये शुरू से आप शुरू से हाँ इसी तरह का। मैंने जो उड़ने वाले मेरे कबूतर हैं उनमें भी ये इसी तरह किया हुआ है। उसमें भी क्या बात। अच्छा इसमें फायदा क्या, ये मिट्टी लगी है ना जो, इसमें भी कोई राज होगा, पक्की बात है। इसमें राज की बातें बाद में बताएंगे। ये राज की बात है, हम इंटरव्यू के लिए रखते हैं, उसमें बताएंगे। ये देखें ये ऊपर जो छोड़ा ना इन्होंने, ये वेंटिलेशन के लिए बहुत जबरदस्त चीज है। ये देखें जी, इधर धूप भी आएगी, इधर हवा भी आएगी। यहाँ पे जो कबूतरों के वो छोटे छोटे से पाले हो जाते हैं, वो उड़ के बाहर भी जाएंगे। सफाई तो वैसे आपको नजर आई ही, कोई इतना मसला नहीं, लेकिन ये बहुत जरूरी होता है। कितना जरूरी होता है ये इसके गर्मी में। ले दोस्तों यकीनन आपको ये भी मजा आया होगा। और अंदर आप देख रहे हैं, उधर बैठ के अंदर से भी आप शो करें, अंदर से भी अभी आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे आप इजी होकर बैठे हैं, गर्मी है सर्दी है, और यहाँ से अपने परिंदों का शौक करें। अच्छा ये सारी चीजें जो होती हैं ना, ये बड़ी बंदे के माइंड में होती हैं तो फिर रखते हैं, ऐसे ही है फाज भाई। ये देखें माशाल्लाह जबरदस्त, यहाँ से भी आप देख सकते हैं अपना बाहर का शौक। इंटरव्यू आपको जब मिलेगा ना इस सद का तो आप राजी हो जाएंगे।